बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हकीम शहजाद हैदर कादरी करमानी। आज फिर मैं आपके लिए एक नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूं जो कि है काली खांसी का। काली खांसी होती है, खांसते खांसते उल्टी भी आ जाती है, कंट्रोल नहीं होता, किसी दवाई से आराम नहीं आता, तो वो आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ। आइए मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ उसमें कौन कौन सी चीज़ें डाली जाती हैं। तो दोस्तों, आपने मलट्ठी लेनी है 1 तोला, मसूरियाँ लेनी है 14 दाने। ये है मनक्का, मनक्के के अंदर दाने होते हैं, ये दाने भी निकाले हुए हैं। ये 8 दाने डालने हैं। सौंफ है 1 तोला। और 5वीं चीज़ है पोस्ट का डोडा, जिसे इंग्लिश में ओपियम डोडा कहते हैं। खसकास के पौधे के ऊपर लगता है। ये आपने ले लेना है 3 माशे, ये भी डाला जाएगा, जो कि मेरे पास आप इस वक्त अवेलेबल नहीं है, वरना आपको दिखा देते, वो भी डालना है। तो दोस्तों, अब मैं आपको इसके बनाने का तरीका बताता हूँ। ये 5 चीज़ें आपने ले लेनी है। लेने के बाद आपने इसे आधा किलो पानी डालकर देगची में पकाना है, उबाल लेना है। जब 1 पाव पानी बच जाए उसे भून कर रख लें। ये आपकी 1 दिन की खुराक है। आधा सुबह पी लें, आधा शाम को पी लें। 7 दिन लगातार इसी तरह बनाना है और पीना है। इंशाल्लाह ताला आपकी जितनी पुरानी खांसी है, काली खांसी ख़त्म हो जाएगी। आपने शर्त यह है कि परहेज़ करना है, खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, तरी वाली चीज़ें नहीं खानी, तेल वाली चीज़ों से बचना है। इंशाल्लाह ताला पुरानी से पुरानी काली खांसी ख़त्म हो जाएगी। तो लिहाजा आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के बटन को क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह।